बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं आपकी खिदमत में। इस वक्त मैं मौजूद हूँ तंजील साहब के डेयरी फार्म पर। ये छोटा सा सेटअप है और माशाल्लाह काफ़ी अच्छा सेटअप है। इनके जो जानवर हैं वो जर्सी नस्ल के हैं, यानी जर्सी नस्ल की कोज हैं जो दूध की पैदावार के लिहाज से काफ़ी अच्छे जानवर हैं। तो आज की ये वीडियो को फार्मिंग के हवाले से काफ़ी मुफीद होने वाली है। लेकिन वीडियो को प्रॉपर शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि अगर कोई बंदा इनसे गाय या इनके बछड़े खरीदना चाहता है तो आप इनसे इनके मोबाइल नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। मैं इस डेयरी फार्म का ओवरऑल जो व्यू है वो आपको इंटरव्यू के दौरान ही दिखाऊंगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये इंटरव्यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर आपका नाम? नाम मेरा सर काला है। अच्छा, तंजीम हुसैन। अच्छा तंजील साहब, ये आपके पास कौन सी नस्ल के जानवर हैं? ये हमारे पास जर्सी नस्ल है। अच्छा सर, कितने जानवर हैं आपके पास? हमारे पास टोटल जानवर है 14। अच्छा, 14 के 14 दूध देने वाले हैं या इनमें से कुछ जानवर दूध नहीं देते? नहीं, कुछ दूध देने वाले हैं, कुछ नहीं देते। अच्छा, कितने जानवर दूध देते हैं? ये सब 8 दूध देते हैं। 14 में से 8 दूध देते हैं और 6 दूध देने वाले नहीं। वो सोने वाले हैं। अच्छा सर, ये बताएं कि आपने ये जानवर कहाँ से खरीदे थे? ये हमारे घर के हैं, थोड़े से हमने बाहर से खरीदे, साहिवाल से। ज़बरदस्त है। साहिवाल किसी मंडी में जाकर खरीदे थे या ऐसे ही गांव में? नहीं, किसी घर से खरीदे थे हमने। ज़बरदस्त। अगर कोई बंदा ये जानवर खरीदना चाहे जर्सी नस्ल के तो मंडी से लेना बेहतर है या उधर साहिवाल में जाके किसी गांव में किसी घर से जाके लेना बेहतर है? नहीं, किसी गांव में। अच्छा सर, ये बताएं कि आपने सिर्फ गाय रखी या भैंस आपने कोई नहीं रखी? कुछ लोग होते हैं कि वो गाय भी रखते हैं भैंस भी रखते हैं। गाय में ज़्यादा प्रॉफिट है या कि भैंसों में ज़्यादा प्रॉफिट है? गाय में ज़्यादा प्रॉफिट है। गाय का एक तो बछड़ा बहुत जल्दी जवान होता है। ज़बरदस्त। ठीक है। और एक इसकी इतनी परवरिश नहीं होती। भैंस की ज़्यादा परवरिश होती है, नहलाना पड़ता है उसको। एक गाय का ये फ़ायदा, गाय लास्ट तक दूध देती है। ज़बरदस्त है। अच्छा सर, ये बताएं कि आपने बहुत अच्छी बात की है कि इनके जो बछड़े बछड़ियाँ वो जल्दी जवान हो जाते हैं। एक गाय जब बच्चा देती है तो इसके बाद उसका जो बच्चा है वो कितनी देर बाद जवान हो जाता है? वो सारे उसका बच्चा जो ना 1 साल के बाद तैयार हो जाता है। एक बछड़ा और बछड़ी दोनों? हाँ। जो बछड़ी है वो जब 1 साल की होती है तब वो सोने के काबिल हो जाती है? हाँ, वो सोने के काबिल नहीं, दूध हो जाती है। अच्छा, ज़बरदस्त है। अच्छा सर, ये बताएं कि आप इनको रोज़ाना क्या खिलाते पिलाते हैं? हम इनको 4 किलो तूड़ी, 3 किलो रोटियाँ और चोकर वगैरह और करा वगैरह 1 को खिलाते हैं। ज़बरदस्त, बड़ा अच्छा बताया है। अच्छा सर, ज़रा सुबह से लेके ना सुबह क्या करते हैं, दोपहर को, शाम को थोड़ा सा बताएं। आप बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रही हैं। ये सुबह क्या करते हैं? पहले सुबह फिर दोपहर दोपहर का बताएं, शाम का बताएं थोड़ा हमारे नाजरीन को। सुबह हम इनको चो के बाहर निकाल देते हैं, घास वगैरह खाती हैं बाहर। ज़बरदस्त। घूमती फिरती हैं। आदमी रखे हुए मैंने दोनों। ठीक है। ये घूम फिर के बाहर आती है। बाहर से अभी आए, डेरे पे आई हैं, ये खाए पिएगी तो उनको एक को डाल के तो हमने जो है ना अभी चो के खा पी के पानी वगैरह पिला के बाहर बांध देना। अच्छा सर, सुबह आप इनको इनकी जो चुवाई करने के बाद इनको बाहर चराई के लिए ले जाते हैं। हाँ। फिर आप तकरीबन 3:30-4 बजे अपने इधर शेड में ले आते हैं। तो ये जो आप पहले बता रहे थे कि आप 4 किलो तूड़ी, इसके अलावा 3 किलो क्या बताया? 3 किलो रोटियाँ, इसके अलावा कोड़ी खल और करा वगैरह और चोकर वगैरह 1 को डालते हैं। 1 को दिन में बस 1 दफ़ा देते हैं? नहीं, सुबह और शाम। सुबह हम 2 किलो तूड़ी डालते हैं। ज़बरदस्त। और 2 किलो रोटियाँ, 2 किलो चोकर। और शाम को हम ज़्यादा डालते हैं क्योंकि सुबह इन्होंने घूमने फिरने होता ना, इसलिए हम कम डालते हैं। अच्छा सर, ये बताएं कि इसके अलावा इनको कोई खालवंडा भी देते हैं? खालवंडा भी देते हैं ना। 1 को 3 किलो रोटियाँ और रोटियों से जो है एक तो इनका दूध जो पतला नहीं मोटा होता है और एक इनका दूध ज़्यादा होता है। ज़बरदस्त है। अच्छा सर, ये बताएं कि इनकी पानी की रूटीन क्या है? कितनी दफ़ा पानी पिलाते हैं इनको? हम दिन में 3 दफ़ा पानी पिलाते हैं, तो सुबह, दोपहर और शाम। नहलाते भी हैं इनको? नहीं, इनको नहीं खिलाते। जब ये नहीं दूध हो तो फिर हम नहलाते हैं, वैसे नहीं। गाय को नहीं नहलाते हम, भैंस वगैरह हो तो उसकी बात हो।
अच्छा सर, ये मैंने एक बात ऑब्जर्व की है कि आप इनको सुबह चराई करते हैं, इसके बाद आप सुबह इनको तूड़ी रोटियां देते हैं, सब्ज चारे में कोई चीज़ नहीं दे रहे इनको? ये सब्ज चारे में घास वगैरह मकई वगैरह वो बाहर से खा के आती है ना। ज़बरदस्त। अच्छा सर, अब ये थोड़ा सा बता दें कि आपका ये जो 14 जानवर हैं इन पे रोज़ाना का कितना खर्चा आ जाता है? सर इस पे खर्चा तकरीबन जो है ना डेली का 5,000 आ जाता है 14 जानवरों पे। इसमें इनकी जो तूड़ी का खर्चा है, रोटियों का खर्चा है, खाल वंडा और जो टोटल। मजदूरी है, सब टोटल 5,000 खर्चा आ रहा है आपका। अच्छा सर, ये बताएं कि आप ये जो 14 जानवर रखे हैं आपने, इन पे कितनी लेबर है, कितने बंदे हैं? 2 बंदे हैं, ये कैमरा वगैरह भेज दीजिए। अच्छा, 2 बंदे ये जो सामने नजर आ रहे हैं ये रखे हुए हैं आपने। इसके अलावा आप खुद भी साथ होते मैं खुद हैं, भी यानी कि 3 बंदे हो गए। 2 बंदों को आप कितनी सैलरी दे रहे हैं? एक को तो सर दे रहे हूँ, इसको 10,000 है, इसको 12, यानी 22,000 हो गई। 22,000। अच्छा सर, आप ये बताएं कि आप रोजाना का कितना दूध सेल करते हैं, कितना दूध हो जाता है आपके? ये जो 8 जानवर दूध देते हैं ना 14 में से। हाँ, ये तकरीबन शाम को जो है 1 मन मुमकिन 20 किलो हो जाता है और सुबह 1 मन 10 किलो हो जाता है। यानी शाम को 1 मन 20 किलो और सुबह 1 मन 10 किलो, यानी 2 मन और 30 किलो, हाँ। 2 मन 80 और यानी रोजाना का 110 किलो हो रहा है। 110 किलो। तो क्या रेट है दूध का? दूध का सर रेट कुछ नहीं है, अभी चारा वगैरह चोकर वगैरह महंगा है, दूध का रेट 70 रुपये है। 70 रुपये। अगर 100 kg हो तो 70 रुपये के हिसाब से 7,000 हो गया। 7,000। और जो ऊपर 30 kg है तो उसका हो गया 21 हो गया। 21। यानी 7 और 2100 9100 का रोजाना आपका दूध सेल हो रहा है। हाँ, तो आदमी भी हैं और 5,000 का खर्चा भी है, फिर आपको मालूम है बिजली वगैरह भी है, क्योंकि हुकूमत दूध का रेट तो बढ़ा नहीं रही, तो चारा वगैरह चोकर वगैरह भी महंगा बहुत है। ठीक है, अभी हुकूमत जो उसको चाहिए कि दूध का जो है ना रेट बढ़ाए। अच्छा सर, ये बताएं कि आपको फिर रोजाना का कितना प्रॉफिट हो जाता है? क्यों प्रॉफिट क्या है सर इसमें? प्रॉफिट वही है 3,000 है, 2,500 है, 3,000 यही प्रॉफिट है। अगर दूध का रेट हो ना फिर प्रॉफिट है। अभी चोकर का थोड़ा 1,800 का है, पहले वो 1,200 का था। अभी हर चीज़ महंगी है, तूड़ी महंगी है, चोकर महंगा है, हर चीज़ महंगी है। हुकूमत ताउन नहीं करती। जी नाजरीन, ये बड़े मसाइल हैं। अगर जिस तरह तूड़ी हो गई, चोकर हो गया, जिस तरह उसके रेट में इजाफा होता है, अगर उसी के हिसाब से दूध के रेट में भी इजाफा हो तो जो किसान भाई हैं वो खुशहाल रहते हैं। अब इन्होंने जो चीज़ें बाज़ार से ख़रीदनी है उनमें तो इजाफा हो गया है, लेकिन जो दूध का रेट है वो वही पुराना चल रहा है। तो ये अगर डेली की इनको 2,500 3,000 बचत हो रही है, अगर दूध का रेट ज़्यादा हो तो यकीनन इसमें ज़्यादा बचत होगी। अच्छा सर, ये बताएं कि इनकी बीमारियों के हवाले से आप क्या करते हैं? इनको कोई बीमारियां लगती हैं, कोई वैक्सीन करवाते हैं आप? हाँ, वैक्सीन वगैरह करवाते हैं, जैसे इनको चिचड़ पड़ गया, ठीक है, और बीमारी होगी कोई भी, इनकी वगैरह दवाई वगैरह लेते हैं। ज़्यादा मसला जो गाय है उसको चिचड़ का होता है या इसके अलावा और भी कोई? ज़्यादा गाय का चिचड़ का और मोहर का होता है। अच्छा, मोहर क्या है? मोहर ये पाँव को जो आता है, चल नहीं सकती। अच्छा, तो उसका क्या हाल करते हैं आप फिर? वही हल है इसका, दवाई वगैरह, इंजेक्शन वगैरह और ये काला तेल वगैरह गाड़ियों को ये डालते हैं। अच्छा, खुद देसी इलाज करते हैं या डॉक्टर को बुलाते हैं? नहीं, अगर ज़्यादा हो तो फिर डॉक्टर को बुलाना पड़ता है, नहीं तो खुद ही करते हैं। अच्छा सर, ये बताएं कि चिचड़ का क्या इलाज करते हैं? इंजेक्शन लगाते हैं या कि कोई पाउडर इनकी बॉडी के ऊपर? पाउडर वगैरह भी है और इंजेक्शन वगैरह भी है, बेहतर यही है इंजेक्शन। अच्छा, इंजेक्शन का इनके दूध पर तो कोई असर नहीं? पर कोई असर नहीं होता उसका इंजेक्शन। अच्छा, बस यही 2 मेन बीमारियां इनकी। हाँ। अच्छा सर, अब ये बताएं कि जब एक गाय सूने के करीब होती है, बच्चा देने के करीब होती है, तो आप इनको कोई घी ऑयल वगैरह देते हैं? कुछ लोग होते हैं कि वो इनको घी और ऑयल भी देते हैं। नहीं नहीं, घी ऑयल देते हैं ना, इसलिए कि सूने से पहले वो उसका जो है ना बच्चा वगैरह सेहतमंद रहता है, तो सूने में कोई दिक्कत नहीं होती उसको, यानी 15 दिन 10 दिन पहले हम देते हैं। अच्छा सर, एक बात बताएं कि कल मैंने एक भाई का इंटरव्यू किया था, वो कह रहे थे कि हम अपने जानवरों को बेकरी भी खिलाते हैं। बेकरी बेस्ट है, बेकरी में घी वगैरह होता है ना, तिंदा वगैरह, वो सबसे बेस्ट है वो। अच्छा, क्योंकि हम तो रोटी वगैरह दूसरा वगैरह डालते हैं, वो बेकरी वगैरह सबसे बेस्ट है।
अच्छा सर, अब ये बताएं कि अगर कोई बंदा डेयरी फार्मिंग का कारोबार करना चाहता है तो आप क्या मशवरा देंगे? उसको भैंसें रखनी चाहिए या कि गाय रखनी चाहिए? गाय रखनी चाहिए, गाय सबसे बेस्ट है। इनके दूध को सेल करने में कोई मसला तो नहीं आता कोई आपको? मसला नहीं इनके दूध सेल करने में। अच्छा सर, आप ये बता दें कि इनके ये जो बछड़े हैं माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत और प्यारे प्यारे हैं, आप इनको पालते हैं या कि जब ये छोटे ही होते हैं तब भी सेल कर देते हैं? नहीं नहीं, हम पालते हैं। अभी देखें ना आप, वो बछड़ा वगैरह भी घर का है, ये दो भी तीनों भी घर की हैं, ठीक है। और एक ये भी घर की है, ये भी है, ये भी है, वो साथ वाली भी है। अच्छा माशाल्लाह, आपके ये सारे जानवर घर के ही हैं? हाँ, तकरीबन हमने एक दो उनकी 3-4 या इतने साहिवाल से लाए हैं, बाकी सब घर के जानवर। अच्छा सर, अब ये बताएं कि आपके ये जो जानवर हैं ज़्यादा से ज़्यादा कितने किलो दूध देती है एक गाय? एक गाय ज़्यादा से ज़्यादा मुमकिन है 12 किलो 13 किलो दूध एक टाइम का? एक टाइम। क्या बात है माशाल्लाह, यानी कि एक दिन का ज़्यादा से ज़्यादा 24-25 किलो हो जाता है। हो जाता दूध गाय का। जर्सी गाय, असली जर्सी गाय। ज़बरदस्त है। अच्छा सर, ये बताएं कि जब गाय आपने न्यू करवानी होती है तो आप इनको इंजेक्शन लगवाते हैं या कि आपने कोई बुल वगैरह रखा हुआ है? नहीं नहीं, हमने बुल वगैरह रखा हुआ, इंजेक्शन नहीं लगवाते हैं। अच्छा, इंजेक्शन का नुकसान है? नुकसान इंजेक्शन से बहुत ही कम जो है ना, गाय वगैरह खड़ी रहती हैं, नहीं तो बुल से ज़्यादा खड़ी रह जाती हैं। जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत कीमती और अगर अहम। किसी ने लेनी भी चाहे गायें तो हमसे फ़ोन से रब्ता करे, कोई बछड़ा वगैरह और बुल वगैरह लेनी भी चाहे तो हमसे रब्ता करे। ज़बरदस्त नाजरीन, अगर इनके काफ़ी अच्छे और नस्ली जानवर हैं जर्सी नस्ल के, तो अगर आप में से कोई गाय खरीदना चाहता है या कोई बछड़े खरीदना चाहता है तो भाई से रब्ता कर सकता है। माशाल्लाह बहुत ही तावन करने वाले और अच्छे बंदे हैं। तो सर आप अपना मोबाइल नंबर बोल दें। मोबाइल नंबर 0334 जी 80 23 जी, और 990। ज़बरदस्त, शुक्रिया सर, बहुत मेहरबानी आपकी।